I'm so glad she felt I should be a part of this. Atmika has forgotten me. But I'm so glad that I'm here. And it's her 26th birthday. I hope she keeps growing. And I don't know whether I have a long life or not. But I'm glad I'm here. I met a few friends. So it's a get together for all of us. So it's great. Yeah, I've just entered, so the party has started. I'm very excited. Let's see how this turns out. This night should be epic. This night should be hopefully young. Let's see how this turns out. Yeah. Oh, that's great. Congratulations. I've worked with Hashtag Day for quite some time. I think they're very professional. Time to time, I get all my payments, which is very important because I'm Sindhi. And I get my payments very important. Lagte. So I get my payments on time. And the fact that they're very professional and also a friendly bond si ho gayi hai. I think it's great working with them and I hope to work with them for a long run. Thank you so much, guys. Have fun. Okay. I've come here for Atmika's birthday and let's see what happens. And I just want to say she's a really nice person and a very amazing manager. And I love working with her, and I'm hoping to have really good fun tonight. Party ke liye kitna excited hu party ke liye. Abhi abhi aayi hu, to let's see how it goes. Thank you. Gift, koi surprise, kuch plan? Main bahut jaldi mein aayi hu, so I've not got a gift for her, but definitely I'll surprise her with something. Thank you. बहुत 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 ज़्यादा खुशी हो रही है. मेरी तो दीदी है, कह रही है. पार्टी में बनाया था इनको हमने अपनी दीदी, और अभी दीदी है पार्टी में. सो आई एम वेरी हैप्पी एंड शी इज़ वेरी वेरी हम्बल पर्सन. और ऐसे जब मेरे को डर लगता है ना किसी चीज़ के बारे में, अपने बारे में, तो शी इज़ द फर्स्ट वन आई कॉन्टैक्ट. तो इट फील्स रियली गुड. मैं फुल पावर एंजॉय करने वाला हूँ सबसे ज़्यादा तो. और सरदार है, सरदार तो एंजॉय करते हर जगह. एंड यू नो, स्माइल फेस के साथ. सो वेरी हैप्पी, लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट. एंड बाकी देखो, लेट्स गो विद द फ्लो. थैंक यू. सो रिप्रेजेंटिंग इंडिया फॉर फुटबॉल फ्री स्टाइल एंड आई केम इन टॉप 12 इन द वर्ल्ड. एंड या आई बीन देयर फॉर लाइक मोर देन 10 डेज. सो इट वॉज अ रियली टफ जर्नी. एंड I'm already the two-time national champion. I'm here for Atmika's birthday right now, so I'm more excited for that. Thank you. I wish her all the best, and I've worked with her on a lot of collaborations and endorsements, and I hope to keep working with her. She is a very intelligent and very hard-working girl. And I would like to say that she has a lot of potential. So we would love to keep working with her and looking up to all the awesome brands and all those collaborations that she gets for all of us. That's it. So, good luck. Ji? Ji, Vikas sir ka ek web series bhi aa raha hai, which is in collaboration with All Balaji and Lost by Production, which is called Punch Beat. And plus it's going to be superb, it's going to be fabulous fun, lot of fun, the shoots and process. So you all should wait for it. That's about it for now. Aaj tak ka experience ab tak is superb, kyunki hame itne obstacles पार करके शूट करना पड़ रहा है बिकॉज ऑफ द रेन्स एंड क्लाइमेट एंड एवरीथिंग, बट द शूट्स फैबुलस. डिफिकल्ट तो नहीं, बट चैलेंजिंग ज़रूर. चैलेंजिंग तो है ही, बट नॉट डिफिकल्ट, बिकॉज अगर तुम पसंद करते हो जो तुम करते हो, आई थिंक यू कैन ऑलवेज नेल इट. सो दैट्स सुपर. थैंक यू, थैंक यू. I just did it. Thank you.
Who's speaking? No one's speaking. What? Okay, so I'm having a very happy birthday to Atmika, doing a really good job, and it's really good to work with her. She's very sweet. So yeah, I just want to say a very, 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 very best of luck to you, and God bless you. हमने एक ऐड किया था साथ में लाइक मेरा उन्होंने मुझे एक कोलैबोरेशन दिया था सुजुकी का जिसमें वो मेरी फ्रेंड का रोल प्ले कर रही थी तो या इट वाज फन मतलब हम लोग ने साथ में शूट किया वी वेंट फॉर राइड्स एंड साथ में डायलॉग्स वायलॉग्स तो वो एक थोड़ा सा मोमेंट था जहाँ पे हम लोग ने एक दूसरे को लाइक मोमेंट बनाया पार्टी के लिए बहुत एक्साइटेड ऑफ कोर्स बिकॉज आई लव डांसिंग सो या इट्स अ बिग थिंग सो या हैप्पी एक्साइटेड इट्स माई फर्स्ट वो मेरा फर्स्ट ब्रेक था वो मेरा फर्स्ट मूवी था तो ऑब्वियसली इट्स वेरी लाइक इट वॉज माई ड्रीम टाइप कि हाँ यार पहली फिल्म है सलमान खान के साथ तो बहुत ही अच्छा गया बहुत लोगों ने पसंद भी किया एंड या जब आएगा मैं जल्दी बताऊँगी बहुत तारीफ करनी थी क्या तो आशिका तो हमारी फेवरेट आर्टिस्ट है मतलब इसके ये कितनों को बोला है नहीं अब फर्स्ट टाइम हम लोग आए हैं बोल रहे हैं लड़कियों को सबको बोलता है यार झूठ बोल रहे हैं मीडिया खड़ी तो सामने पूछ लो उनसे मैं जस्ट अभी आया हूँ और मैं आप ही के लिए बोल रही हूँ बाद में देखूंगी मैं मैं सारे फुटेज भेजूंगी मैं आशिका के लिए आशिका एक्चुअली जितने भी किड आर्टिस्ट हैं मतलब अभी तो बच्ची नहीं है बट टीनेजर है उसमें वन ऑफ माय फेवरेट है जब भी व्हेन एवर वी गिव हर एनीथिंग एक्टिंग से रिलेटेड हो या फिर फैशन से रिलेटेड हो शी इज़ ऑन पॉइंट एवरी टाइम अभी एक हमें अभी एक कैंपेन किया था एंड हर एक्टिंग वॉज ऑन पॉइंट लाइक यूजली हम थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ता है एक एक्टिंग का बाइट लेने के लिए बट शी वॉज लाइक एक वन टेक शॉट एंड बहुत मेहनती है बहुत कभी प्रॉब्लम नहीं वेरी वेरी इजी टू वर्क विद लोगों ने हमारा लोगो बहुत कम देखा है हाँ एक्चुअली मैंने सिर्फ नाम देखा है नाम पढ़ा है आ जाओ क्या कहूँ बस इतना कहूँगी कि ये जो हैशटैग ड्रीम एंटरटेनमेंट है वो इस तरह चलते रहे ये दो प्यारे लोग दो स्वीट लोग इनके साथ काम करती रहूँ एंड या बेस्ट ऑफ लक एंड लॉट्स ऑफ लव कोई सवाल मैं यही कहना चाहूँगी कि वेरी रिसेंटली आई मेट आत्मिका एंड तरुण एंड आई विश हर अ वेरी हैप्पी बर्थडे एंड अ लॉट ऑफ सक्सेस फॉर हैशटैग्ड दे वेरी इम्प्रेसिव वेरी हार्ड वर्किंग पीपल एंड आई एम होपिंग टू हैव अ ग्रेट इनिंग्स विद देम थैंक यू सरप्राइज पैकेज के लिए थोड़ा टाइम वेट करना पड़ेगा आप लोग खुद से ज़्यादा डर गए लगा तो नहीं ऐसे लगा जैसे भूत आ गया सड़क पे क्या करना है ये फुटेज तो कट नहीं करते हो आप लोग हाँ ये भाई कौन सा जा हैशटैग इतना प्यार करता हूँ पकड़ने के लिए आ गया आपको तो
आपका सवाल था I wish her many many happy returns of this day and all the best for her future and for hashtag her company. अच्छा उनके लिए actually इतना इतने last minute में आई हूँ और कहीं किसी meeting से आई हूँ that's why I'm not even dressed properly. I'm in a very formal meeting outfit. तो उनके लिए मैं कुछ surprise ला नहीं पाई. Very understanding and a perfect manager material, I guess. आ रहा है बातचीत हो रही है प्रोजेक्ट्स खुद ब खुद डीले होते हैं मतलब मीटिंग्स तो काफ़ी होती है बट व्हाट हैपेंस इज दैट उनके लिए भी प्रोसेस लंबा होता है इंतज़ार का सो इट टेक्स टाइम थैंक यू बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आज शिरकत होके और आत्मिका जी का बर्थडे है पहले तो उनको इनके जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं और हैशटैग का एक साल पूरा हुआ है तो तरुण मेरा भाई है बहुत ही ख़ास मेरा दोस्त है तो मेरी तरफ से तरुण भाई और आत्मिका जी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और इनका ये जो वेंचर है उसके लिए हमारी बहुत दिली शुभकामनाएं हैं इनको और बहुत सक्सेस हो और ऐसे ही ये लोग अच्छा काम करते रहे तो बस अच्छा अभी तो हम जस्ट पार्टी हार्ड अभी तो हम लोग जस्ट अभी आए हैं अभी तो अंदर जाके लगेगा पता क्या है तो हम पूरे पार्टी के मूड में ही आए हैं तो लेट्स सी अंदर जाके क्या होता है हाँ जी अभी एक मनमर्जिया मूवी जो आ रही है नहीं अभिषेक बच्चन जी की तापसी पन्नू जी की और विकी कौशल जी की उसमें मेरे दो गाने आए हैं अभी तो उसमें से एक गाना मैं थोड़ा सा सुनाता हूँ काला ना सफ़ेद है काला ना सफ़ेद है इश्क दा रंग यारा ग्रे वाला से हो जमाना है बदला मोहब्बत भी बदली किसे पिटे वर्जनू मारो अपने हो थैंक यू राजा कम यू नो हर कोई जो आप लोग देखते हैं स्क्रीन पर या इंस्टाग्राम पर सेलिब्रिटीज़ को देखते हैं वो इतना सारा काम कर रहे होते हैं उनके पीछे ना वो सब जो काम हो रहा होता है उनको सेलिब्रिटी बना रहे होते हैं उनके पीछे बहुत सारे लोग होते हैं और हम जो लोग यहाँ आ रहे हैं उनके पीछे ना वो हेल्प करने वाली वो जो इंसान है उसका नाम है आत्मिका और जो कंपनी आप देख रहे हैं वो हमें बहुत बहुत हेल्प करती है इस तरह से बिल्ड करने में जो आप हमें देख पाते हैं सो आई थिंक ये टाइम में सेलिब्रेट करने का अपनी उस टीम का जो कि हमारे साथ इतनी मेहनत करती है और इतना ज़्यादा दिन रात लगाकर हमारे इतने नखरे सहती है हम लोग बहुत परेशान करते हैं आत्मिका और तरुण दोनों को पर आई एम सो ग्लैड उनका एक साल कंप्लीट हो रहा है एंड आई रियली होप दैट दे आर गोइंग टू सो वेल बिकॉज इट्स सो हार्ड वर्क यार फेवरेट मेमोरी है कि हमें से मैं बताऊंगा नहीं कौन है मैं हूँ ये है या कोई और है वो हमें ना एक पोस्ट डालना था इंस्टाग्राम का और उसके लिए बेचारे सुबह 3 बजे से लेकर नेक्स्ट चार बजे दोपहर तक बेचारे भाग रहे थे जस्ट टू मेक श्योर द क्लाइंट इज़ हैप्पी मेक श्योर दैट द पोस्ट इज़ गोइंग ऑन टाइम सो
आई थिंक दैट होल भागा दौड़ी इज वन ऑफ माई मोस्ट फनीएस्ट मेमोरी ऑफ देम. सो आई थिंक दैट दैट जस्ट डिफाइंस देम बोथ तरुण एंड आत्मिका एक्सट्रीमली हार्ड वर्क. मैं बिल्कुल जो इन्होंने कहा मैं उससे बिल्कुल सहमत हूँ. जो हम लोग काम करते हैं कैमरा के आगे, लेकिन कैमरा के पीछे जो हमें सुंदर दिखाते हैं और हमें अच्छे अच्छे कपड़े देते हैं वो डेफिनेटली द क्रेडिट गोज टू देम. एंड सुंदरता तो उसके मॉम डैड की है देन यहाँ पर, लेकिन इसको मेंटेन करने के लिए जितने कनेक्शन आते हैं वो हमें हैशटैग देता है तो बहुत मज़ा आता है. हाँ जी, या वेब सीरीज़ पर बहुत मेहनत चल रही है, उसका नाम है पंचबीट. बहुत अच्छे अच्छे लोग उसमें काम कर रहे हैं. देयर इज निकी अनेजा, देयर इज समीर सोनी, देयर इज सिद्धार्थ शर्मा, प्रियांक शर्मा, हर्षिता, खुशी जोशी, एंड लॉट ऑफ पीपल हु आर गेटिंग लॉन्च ऑन द वेब सीरीज. तो बहुत मज़ा आने वाला है. आई थिंक अभी एकता ने एक इंस्टा स्टोरी डाली थी, ऑल्दो वो डालनी नहीं थी. लविंग इट. सो आई एम सो सो हैप्पी दैट एवरीवन इज एंजॉयिंग एंड लाइकिंग जो हम बना रहे हैं. अभी जो आगे जाके पता चलेगा जिस तरह का अभी हमारा आउटडोर होना बाकी है. सो लॉट ऑफ एक्साइटमेंट, अगेन हार्ड वर्क. किसी भी काम में बिना हार्ड वर्क के तो कुछ चलता है नहीं. सो आई थिंक दैट्स व्हाई वी आर. यार मैं तो क्या ही एक्साइटेड हूँ, मैं तो इस समय बड़ा हैप्पी हूँ. बाकी लोगों के लिए जो जाएंगे बिग बॉस में इस साल, और बड़ा मज़ा आएगा उनको भी. हम लोग बहुत एक्साइटेड हैं अपनी चीज़ों में करने में, पर हाँ देखने में बहुत मज़ा आएगा कि इस साल कितना इंजॉय करेगी पूरी इंडिया की पब्लिक अबाउट हु विल बी इन द बिग बॉस हाउस. बढ़ेगा ही ड्रामा. आप सोचिए ना, मैं और प्रियांक फ्रेंड्स थे, केवल फ्रेंड्स. जब हम शो में गए तो ऐसे पागल हो गए थे, समझ नहीं पा रहे थे. आप सोचो, माँ बेटा की जोड़ी जाएंगे और वो अलग अलग टीम में होंगे, तो माँ जीतेगी या बेटा जीतेगा, जो भी हारेगा दूसरे को इश्यू होने वाली है. तो आई थिंक एवरी सिंगल जोड़ी जो जा रहा है बहुत सोच समझ के जाए, प्लान करके जाए, समझे. तो कहीं ना कहीं रिश्तों में दरार आ सकती है. पर आप ये सोचिए ना, रिश्ते मजबूत भी तो होंगे ना. आपको एक इशू से जब रिश्ते गुजरते हैं तो और मजबूत होते हैं. जो रिश्ते बिखर जाते हैं वो अच्छे, कहीं ना कहीं तालमेल में इशू रहा होगा, तो बहुत मज़ा आने वाला है. दैट्स व्हाट इट इज़ ऑल अबाउट. इट इज़ ऑलवेज अबाउट बिग बॉस इज अबाउट रिश्तों के बारे में, आप कैसे हैंडल करते चीज़ें. क्या चीज़ फैंस को क्या कहना? यार फैंस को मैं एक ही चीज़ बोलता हूँ हमेशा, प्लीज़ कीप लविंग बिकॉज योर लव गिव्स मी अ लॉट ऑफ स्ट्रेंथ. थैंक यू सो मच लॉट सोल्स. I think it's always nice when it's a threesome. No pun intended. But yeah, it's always a good thing, and I'm super excited for the birthday party and the launch and everything. Thank you. And all the best to everyone, and I hope for the best. I'm like pretty excited. I was very nervous कि पता नहीं कैसे जाएगा कैसे नहीं, but एक होता है faith, and then people have been very supportive. You guys have been very supportive. आप लोग के भरोसे से ही मैं आगे चली हूँ और आप ही लोग मेरे लिए करोगे, सो थैंक यू सो मच. मैं काफ़ी लेट आई हूँ, मैंने काफ़ी पार्टी मिस कर दी है, बट आई एम एक्चुअली ईगली वेटिंग टू गो इन साइड एंड जस्ट जम्प ऑन द केक. आई एम वेरी हंग्री एंड या इट्स आई एम क्वाइट एक्साइटेड. आई एम एक्साइटेड मीट ऑल माई फ्रेंड्स एंड कैच अप विद देम. एंड आई थिंक दीज इवेंट्स आर अ प्लेस जहाँ हम सबसे एक मिल लेते हैं. अदरवाइज एवरीवन सो बिजी इन देयर लाइव्स, यू डोंट रियली गेट टाइम टू कैच अप. सो आई एक्चुअली वेट फॉर इवेंट्स लाइक दीज ताकि यू नो सबसे थोड़ा मिलना जुलना हो जाए. मैं बिल्कुल पार्टीज नहीं करती, मैं बहुत बोरिंग हूँ. बट आई मीन इफ आई हैव टू देन आई वुड प्रेफर अ वेरी रिलैक्स लाउंजी काइंड ऑफ अ पार्टी. आई डोंट थिंक आई कैन गो आउट क्लबिंग और एनीथिंग. बट या समथिंग लाइक दिस इज अ गुड सीन, लाइक बर्थडे पार्टी, यू नो एवरीबडी, एंड यू नो इट्स आई लाइक प्लेसेस वेयर आई नो पीपल, सो इट्स ऑलवेज नाइसर. सॉरी, मैं क्या टिप्स दूँ? आई थिंक शी इज़ परफेक्ट इन एवरी वे. थैंक यू सो मच. थैंक यू.